हर चीज़ की उपयोगिता होती है। देखिए एक सामने एक ये ड्रम आप देख सकते हैं, जो हमारे यहाँ कबाड़ी लगभग ले ही जा रहा था, अपने उस पे रख लिया था, लेकिन मैंने उसको पता नहीं क्या सोच के उसको उतरवा लिया था। आज उसका यूज़ हो रहा है। ये देखिए हमारी ये हमने एक सेटअप लगाया हुआ है, एक चिड़िया ने घोंसला जो लगाया था उसी घर में मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए ये गोप्रो कैमरा मैंने लगाया हुआ है और ये घोंसला है चिड़िया का। आपको चारों तरफ से दिखाते हैं। और गोप्रो का ये फ़ायदा है कि बहुत अच्छा, देखिए चिड़िया ने अब बच्चे भी दे दिए हैं, आप देख सकते हैं। आशा है आपको दिख रहा होगा। लाइट की पता नहीं प्रकाश कितना है।